Thank you everyone for coming and joining this session and giving us this opportunity to share this business proposal. मैं आप लोगों के साथ सबसे पहले अपने ब्रांड की पूरी प्रोफाइल जरूर शेयर करना चाहूंगा सो दैट यू गेट अ बेटर अंडरस्टैंडिंग एंड क्लैरिटी की व्हाट द कंपनी इज ऑल अबाउट. व्हाट वी वेरी स्ट्रांगली फील कि आज अगर हम कोई भी बिजनेस अपॉर्चुनिटी एक्सप्लोर करते हैं तो आई थिंक द की एस्पेक्ट्स ऑफ दैट अपॉर्चुनिटी स्टार्ट फ्रॉम फाइंडिंग द राइट इंडस्ट्री विच हैज द ग्रोथ पोटेंशियल. सेकेंड, फाइंडिंग द राइट ब्रांड इन दैट इंडस्ट्री which is doing that business from very long year and has the knowledge and the expertise to guide you in the right direction. And third, gives you an opportunity where risks are very low and you have a ample opportunity to earn. So I think these all aspects that aspects ke through hamara brand aaj pichle saalon mein kya kar raha tha, current hamara status kya hai aur hamare futures ke plan kya hai, उन सब चीजों को हम लोग आपके साथ शेयर करके आई डिस्कस द अपॉर्चुनिटीज इन डिटेल विद यू. तो लेट मी स्टार्ट विद द ब्रांड प्रोफाइल डिटेल्स फर्स्ट टू यू. आवर ऑर्गेनाइजेशन हमिंगबर्ड एजुकेशन लिमिटेड दिस इज द 11th ईयर रनिंग फॉर द ऑर्गेनाइजेशन और आवर कंपनी स्टार्टेड विद एन हम्बल स्टार्ट और इट्स अ इफ यू कैन से बूटस्ट्रैप कंपनी वेयर आवर डायरेक्टर मिस्टर नितेश जैन at a very early young age understood the opportunity that lies in the education sector and started this venture. From the day when we were started with initial work and we started with our core product as Olympiads. If you understand, Olympiads are competitive examinations for school students. So that market was at a very nascent stage and only very few players were there and that too NGOs. Most of them were NGOs in that sector. But I am sure aap log ye sab jante hain ki education ek never ending or ever growing industry hai. Is industry mein jo hamari shuruaat hui jab market mein competition sara NGO driven chal raha tha, to we started with a opportunity jahan humne isko ek corporate structure mein operate karna start kiya. So we were one of the first company in our category जिन्होंने एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी सेटअप से अपने ऑर्गेनाइजेशन को स्टार्ट किया एंड वी स्टार्टेड ऑफरिंग्स आवर सर्विसेज टू स्कूल्स मेजरली एट दैट टाइम व्हेन वी वर टारगेटिंग. तो उसके थ्रू हम लोगों ने बच्चों को कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में पार्टिसिपेट करवाते थे जो हमिंगबर्ड कंडक्ट कराता था. वी बिकम द थर्ड पार्टी एग्जामिनेशन कंडक्टर फॉर द स्कूल्स जहां पे हम बच्चों को एक नेशनल लेवल प्लेटफॉर्म देते थे वेयर दे पार्टिसिपेट and from there they get motivation and reward award program once they achieve the national ranks or the zonal ranks there. isme sabse zyada beneficial jo working thi wo ye thi ki ye ek b2b business ki wajah se ek relationship building business tha. to jo schools hamare sath judte jaate the wo ek achhi relationship aur hamari services se satisfy hoke continue karte the aur further references ke through बिजनेस हमारा ग्रो हुआ. पिछले 4-5 सालों में इस बिजनेस के अंदर हमने बहुत सारे नए एडिशंस करे हैं जिसमें वन ऑफ द बिगेस्ट थिंग व्हिच वी हैव डन इज दैट हमने अपने प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को मल्टी डायमेंशनल किया है और आज हम अपने आप को एक एडटेक सर्विस प्रोवाइडर के तौर पे प्रेजेंट आउट करते हैं जिसमें वी हैव मल्टीपल प्रोडक्ट्स देयर. अब इसमें सबसे बड़ा फायदा क्या होता है कि जब हमारा क्लाइंटेल व्हिच इज स्कूल्स मेजरली और अब हमने इसको एक्सपेंड करके कॉलेजेस के अंदर भी अपने प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को ऑफर करना स्टार्ट किया है तो दैट बिकम्स अवर मेजर क्लाइंटेल जिनको हम रीच आउट करते हैं. सर्विसेज की अगर मैं आपसे बात करूं कि कौन कौन से प्रोडक्ट हैं जो अभी हम आज की तारीख के अंदर कवर कर रहे हैं तो वी आर कवरिंग ओलंपियाड्स, वी आर कवरिंग स्पेल बी कॉम्पिटिशन फॉर स्टूडेंट्स, वी आर ऑफरिंग स्कूल मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर examination modules and more importantly recently we have started with the edtech services pure online digital learning content and holistic assessments based on the NEP 2020 guidelines. So these is the current product portfolio. With our 10 year of experience and outreach we have already served more than 1 million students. We are currently present in 11 countries where we have offering our products whether it is Olympiads or the ERP solutions. And we have touch base with more than 10,000 schools to whom we have served in the past.
वी बिकेम द फर्स्ट कंपनी इन आर कैटेगरी इन 2019 अप्रैल टू बी लिस्टेड ऑन बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज एसएमई प्लेटफॉर्म. So that is itself is one of the biggest achievement, because when we go in an education sector, especially जब हम एक service sector में और एक education which is a white collar related work में काम कर रहे हैं, तो reputation for a school matters a lot. School सबसे पहले यही देखता है कि वो क्या product जिसके साथ वो जुड़ना चाहता है, उस company का background क्या है. तो आज हम लोग अपने 10 साल के effort से अपने existing product outreach के साथ एंड कंपनी को एक रिपोर्टेड स्टेटस पे ले जाके एक अच्छा क्रेडिबिलिटी प्लेटफॉर्म अपने लिए ऑलरेडी क्रिएट करा चुके हैं. अशोक सर, कैन यू जस्ट पुश ऑन टू फ्यू मोर स्लाइड्स फॉर द ग्रेट, थैंक यू. तो एज आई मेंशन दैट देर आर लॉट ऑफ अवार्ड्स एंड रिकॉग्निशंस व्हिच वी हैव अचीव्ड ड्यूरिंग दिस टाइम्स. तो दिस इज वन ऑफ द हाई पॉइंट वेयर our director Mr. Jain has been facilitated as Asia's greatest leader award also, as a greatest brand also the award was given to us. So these are certain recognitions. We became the one of the top 100 franchise opportunities by one of the leading franchise you can say awards show that happened. So there are a lot of awards and accolades that the brand has already acquired. We have been highlighted as one of the fastest growing education brand in our category. That award was facilitated by the actress Diya Mirza also to us in an award ceremony. Coming back to the business part of it, that what all that we cover, I think product part I have given you a bit of an idea, but just to give you a bit more perspective, Ashok sir, just more slides for the you can continue sliding it further. So these are certain awards and recognition part. Now this is the first product which I will discuss with you, that what is Olympiads and how the market is structured for it. See, as I mentioned ki Olympiads bachchon ke competitive examinations hote hain aur inki relevance is huge, because bahut sare school Olympiads ko apne extra curricular academic activities mein saalon se integrate karte aa rahe hain. So there is a huge demand across India jo hai. अगर आप इसको डेमोग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो आई थिंक ये आप में से शायद काफी लोग ऑलरेडी जानते होंगे कि इंडिया में वन ऑफ द लार्जेस्ट स्टूडेंट पॉपुलेशन इन इंडिया. तो हेयर द अपॉर्चुनिटी इज वेरी बिग, और यहाँ पे बिकॉज ये प्रोडक्ट ऑलरेडी एक वेल स्ट्रक्चर्ड प्रोडक्ट है जहां पे डिमांड इज ऑलरेडी देयर फ्रॉम द स्कूल साइड. देखिए, इसको अगर मैं सिंप्लीफाइड वे में आपसे बताऊं कि एक स्कूल में अगर एक स्टूडेंट 85 या 90% लाके अपनी क्लास में फर्स्ट आता है, तो दैट इज इज ओनली अ परफॉर्मेंस आउट ऑफ 100 स्टूडेंट्स और सो. नॉर्मली एक नेशनल लेवल कंपैरिजन तभी होता है किसी बच्चे का जब वो कोई बोर्ड का एग्जाम देता है या आफ्टर कंप्लीटिंग हिज स्कूलिंग ही गोज फॉर एनी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन. यहाँ पे एज ए थर्ड पार्टी एग्जामिनेशन एंड इवेल्युएटर्स, हम स्टूडेंट्स ऑफ क्लास फर्स्ट टू स्टूडेंट ऑफ क्लास 12th हर किसी को एक नेशनल एंड इंटरनेशनल लेवल का प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं, जहां पे स्टूडेंट्स अक्रॉस इंडिया पार्टिसिपेट्स विद अस एंड शो देयर परफॉर्मेंस. तो द बिगेस्ट एडवांटेज फॉर द स्टूडेंट इज दैट इट्स अ सेल्फ यू कैन से अवेयरनेस प्लेटफॉर्म, दैट व्हाटएवर दैट आई हैव लर्न मैं कहां स्टैंड करता हूं उसमें पहली. दूसरा, इट्स ए नेशनल लेवल प्लेटफॉर्म, तो आई कम टू नो वेयर आई एम, व्हाट इज माय नेशनल लेवल स्टैंडिंग. तो वी प्रोवाइड रिपोर्ट्स, analysis reports to the students. We provide comparisons that where they are standing on the national average and which questions and which concepts are not very clear to them. So that's the third point, where we give them the idea that our current education system in schools is subjective in nature. Ki hame jo questions puche jate hain wo subjective questions hote hain, jahan pe bachchon ka jo rote learning, jisko hum bolte hain ki ratta karke padh ke chale gaye aur wo likh ke aa gaye, उसमें एक्चुअल लर्निंग बच्चे के पास जाती नहीं है. ओलंपियाड एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो बच्चों को वो अपॉर्चुनिटी देता है कि वो ये ओलंपियाड अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करने के लिए दें. तो जब हम लोग यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन फॉर्मेट को यूज करते हैं, और इसकी वजह से स्कूल्स आर ऑल्सो वेरी ईगर दैट दे वॉन्ट टू शोकेस कि उनका एकेडमिक कैलिबर बहुत अच्छा है, जिसकी वजह से वो अपने बच्चों को हमारे जैसे कॉम्पिटिशन्स में एनरोल कराते हैं, और जब उनके बच्चे नेशनल रैंक्स या अवार्ड एंड रिवॉर्ड्स जीतते हैं, तो इट शोज एंड द काइंड ऑफ एकेडमिक लेवल दैट द स्कूल हैज. तो इसमें फायदा बच्चे का भी है
और इसमें फायदा स्कूल का भी है। तो मेरा आपसे ये बताने का पर्पस प्रोडक्ट को ये है कि इट्स अ पुल बेस्ड प्रोडक्ट, आपको इसको पुश करने की जरूरत नहीं है, इसकी डिमांड मार्केट में ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है। इफ टुडे यू गो टू एनी स्कूल हु हैज बीन इनटू एग्जिस्टेंस फ्रॉम पास्ट लेट्स से 3 years, 5 years और मोर, वहां पे उनका एक प्रॉपर स्ट्रक्चर तक एस्टेब्लिश होता है जहां पे एक सीनियर टीचर को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रखी होती है फॉर एज एन एक्सटर्नल एग्जामिनेशन कोऑर्डिनेटर। तो द प्रोडक्ट हैज ऑलरेडी हैज अ ह्यूज मार्केट, द डिमांड इज वेरी मच देयर फ्रॉम द स्कूल साइड एंड पेरेंट्स आर ऑल्सो वेरी एंथुजियास्ट बिकॉज दे वॉन्ट देयर चाइल्ड टू कम्पीट एट अ नेशनल एंड इंटरनेशनल लेवल प्लेटफॉर्म एंड अर्न अवार्ड एंड रिवॉर्ड। एंड मोर इम्पॉर्टेंटली द कोर पर्पस ऑफ द ओलंपियाड इज टू मोटिवेट अ चाइल्ड towards academics. So that's the essence of our company. हमारे competitive examinations का जो basic purpose होता है वो यही होता है कि हम बच्चों को education में right mindset के साथ motivate करें, उनके concepts and factual knowledge को हम लोग highlight करें, and through our award and reward program we keep them in the right direction and keep them motivated, which benefit the child and more importantly which benefit the school also, which are our direct clientele. तो देयर आर वेरियस सब्जेक्ट्स विच वी कवर, तो वी आर कवरिंग ऑल, वी आर वन ऑफ द हैविंग लार्जेस्ट नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स दैट वी कवर टुडे इन कंपैरिजन टू एनी ओलंपियाड कंपनी दैट इज अवेलेबल इन इंडिया। तो वी हैव 9 कोर सब्जेक्ट्स विच वी आर कवरिंग। अशोक सर, आई विल रिक्वेस्ट इफ यू कैन जस्ट पुश द स्लाइड टू द नेक्स्ट। यस सर, श्योर। यस, so these are all olympiads that we are covering. So starting from the standard subjects like maths, science, English, computer, GK, there are a lot of new subjects that we have also added into the kitty. Subjects like aptitude and reasoning olympiad, talent search olympiads, then we have language olympiads which are very popular. We have been covering Hindi from very early days because a lot of tier 2, tier 3 market has a huge demand for regional language olympiads. So we have also offering language olympiads covering 6 major languages right now, 3 languages from southern India and rest 3 languages, 2 are from western India covering Gujarati and Marathi, and one we are covering from east, which is Bengali language. Apart from that, again, we were the first of the pioneers where we started with one of the low-cost Spelbee competition. So we are having one of the strongest reach in the Spelbee competition where we focus on student spellings and grammar. And we have created a unique concept where we are not only asking students that you speak a particular spelling, we are also helping students in understanding the implementation of that correct word with a right grammar in a particular sentence. So it's a unique concept where Spelbee has been introduced in the MCQ format. So we have a very, very good response across India and internationally also for it. And it is one of the, you can say, a separate product itself. Apart from the subject Olympiad, we have Spelbee itself as a separate product, jo hum log promote karte hain. So this is the Olympiads and Spelbee structure. Till 2019, all these examinations were happening offline only. And hum log ka jo pattern of exam hota tha, wo OMR format hota tha, jisko hum optical mark recognition sheet bolte hain, jo shayad aap logon ne competitive examination ke pattern ke taur pe dekhi hongi. So purpose of the Olympiad ye bhi hota hai ki bachcho ko ek competitive examination ke pattern ke saath unko ek easily integrate kara ja sake, because so that they doesn't feel discomfort ki kal ko jab wo aage competitive exams ko dene ke liye jayen. So this is one part. Ashok sir, we can push it to the next slide. Yes, so this is what I have given you right now on the idea regarding the Olympiad as a product. I hope aap logon ko ye hamara jo pehla core product tha from where the company started, and we have built out the entire structure around it, and we are one of the known player in this category. And as I mentioned ki we are one of very few player in this industry jo isko ek corporate structure ke taur pe leke ja rahe hain, because advantage school ko ye hoti hai ki whatever we are committing, we are bound to deliver them as a service, and we have our own value despite being into the
कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर जहां पे हमारे पास टैक्स लाइबिलिटीज भी ज्यादा हैं, कंप्लायंस लाइबिलिटीज भी ज्यादा हैं, वी आर वेरी वेरी कॉम्पिटेटिव ऑन द प्राइस फ्रंट ऑल्सो एंड आई थिंक ऑफरिंग मे बी फ्यू मोर सर्विसेज देन वट अदर प्लेयर्स आर ऑफरिंग इन दिस सेक्टर with respect to the quality of the content or whether with respect to the support material that we provide and most importantly the award reward program like certifications or medals or rest of the scholarships and other benefits that we are giving. So this is the first part. The second part is the product which we called as the school management software. Especially due to the pandemic situation jo abhi aaj ki pichle 2 saalon se hum log sab face kar rahe hain, schools are working online. तो जब ये ऑनलाइन अवेलेबल है तो एक डिमांड फॉर दी स्कूल मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर बहुत तेजी से राइज हुई है. और बट प्रॉब्लम क्या है कि स्कूल ईआरपी इज अ वेरी जेनेरिक प्रोडक्ट. अगर मैं बात करूं तो एक कोई भी वेबसाइट डेवलपर ये कहता है कि मेरे पास आज स्कूल ईआरपी है. और एक वन ऑफ द बिगेस्ट कॉर्पोरेट जो अगर मैं नाम लूं तो जैसे चाहे वो एनआईटी हो या कोई भी एक बड़ा बहुत बड़ा आईटी सेक्टर का नाम, दे आर ऑल्सो ऑफरिंग देयर सर्विसेज ऑन स्कूल ईआरपी. नो डाउट इट्स अ कॉम्पिटेटिव फील्ड बट आई थिंक देयर आर सर्टेन की थिंग्स विच वी नीड टू रिमेम्बर. हम लोगों ने अपने 10 साल की जर्नी में एक चीज नोटिस करी है कि अगर दो स्कूल नेक्स्ट टू इच अदर भी चल रहे हैं बट उनके मैनेजमेंट का थॉट प्रोसेस डिफरेंट है कि वो अपने स्कूल को कैसे रन करना चाहते हैं. तो उस वजह से एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे सबके सामने आता है एज ए सर्विस प्रोवाइडर्स दैट आर वी एबल टू कस्टमाइज अवर प्रोडक्ट एज पर द नीड. तो आई एम वेरी हैप्पी टू टेल कि वी हैव दिस कंप्लीट सब्सिडरी ऑफ हमिंगबर्ड विच इज रनिंग विद द नेम ऑफ onmouseclick.com. तो इन दिस केस वी आर ऑफरिंग 100% कस्टमाइज सॉफ्टवेयर विच इज कवरिंग ऑल द एस्पेक्ट्स विच ए स्कूल मैनेजेस ऑन ए डे टू डे बेसिस. और ये पूरी सॉल्यूशन हम एक वाइट लेबल फॉर्म, मतलब इसमें कहीं पे भी फ्रंट में हमारी ऑर्गेनाइजेशन का नाम नहीं होता, जो भी हम लोग इसकी क्लाउड बेस्ड एप्लीकेशन स्कूल को प्रोवाइड कराते हैं, बच्चों के लिए हम लोग इसमें एंड्रॉयड एंड आईओएस ऐप देते हैं, वो सारी की सारी चीजें स्कूल के नाम पे ही होती हैं. तो वी बिकम अ सर्विस प्रोवाइडर एंड इन द फ्रंट स्कूल कैन हैव समथिंग विच दे कैन से दैट इट इज कस्टमाइज डेवलप्ड फॉर देम. और इसमें हम मेजरली जितने भी डे टू डे मॉड्यूल्स हैं जिसमें हम 33 से ज्यादा मॉड्यूल्स, 100 से ज्यादा डिफरेंट काइंड ऑफ रिपोर्ट्स के रूटीन्स हम लोग ऑलरेडी सिस्टम में इंटीग्रेट करके एंड दैट टू वी आर फर्दर कस्टमाइजिंग इट टू योर रिक्वायरमेंट्स एज पर द रिक्वायरमेंट ऑफ द स्कूल. वी हैव द मॉड्यूल्स फॉर द स्कूल्स, वी हैव मॉड्यूल्स फॉर बोर्डिंग स्कूल्स, वी हैव मॉड्यूल्स फॉर कॉलेजेस एंड प्ले स्कूल्स ऑल्सो. तो एंटायर स्पेक्ट्रम ऑफ स्टार्टिंग फ्रॉम अ प्री स्कूल टू कॉलेजेस वी आर कवरिंग इन द ईआरपी सॉल्यूशन पार्ट. तो दिस इज द सेकेंड प्रोडक्ट विच हैज अ ह्यूज अपॉर्चुनिटी. Again, because as I mentioned, the demand can come from a small play school running next door to you or to the one of the biggest college or a university in your area. So we have the potential target audience to reach out to any one of these. Yes, sir, can we proceed to the next slide? Yeah, so just a second. So here, as I mentioned, that apart from the standard ERP, जो एक स्कूल को अपने डे टू डे मैनेजमेंट के लिए एक प्लेटफॉर्म चाहिए जिसमें वो ऑलरेडी अपने चाहे वो फी के मॉड्यूल्स हों, लाइब्रेरी हों, ऑनलाइन की एक्टिविटीज हों, उनकी एडमिशन रिलेटेड प्रोसेस हों, वो सारे बच्चों के TCs हों, everything is integrated in the ERP. But because specially from last year, we started with the live classes platform. तो अगेन यहाँ पे अभी आपको मेजरली जो सॉफ्टवेयर्स मिलते हैं उसमें या तो ऑलरेडी एक ऐप जैसे जूम का या गूगल का इंटीग्रेशन है. इन आवर केस वी हैव दोज इंटीग्रेशंस ऑलरेडी अवेलेबल बट हमारा अपना भी एक प्लेटफॉर्म है जिसको हम लाइव क्लासेस के लिए प्रमोट करते हैं. बिकॉज मोस्ट ऑफ द अवेलेबल प्लेटफॉर्म जैसे अभी हम जूम पे हैं, दीज आर मेजरली इंटरएक्टिव प्लेटफॉर्म्स. बट जब हम इसको क्लासरूम में लेके जाते हैं तो बहुत सारे हमें और भी फीचर्स एज ए टीचर्स उनको प्रोवाइड कराने होते हैं. तो वी हैव दिस कंप्लीट मॉड्यूल अवेलेबल विद अस जहां पे हम स्टूडेंट्स को और स्कूल को एक ऑनलाइन क्लासेस का राइट मीडियम विद कंट्रोल्ड एनवायरमेंट हम लोग उनको प्रोवाइड करा सकते हैं जिसको वो यूटिलाइज कर सकते हैं, विच इज ऑल्सो हैविंग ऑनलाइन एग्जामिनेशन मॉड्यूल इंटीग्रेटेड इन इट. तो दैट इज ऑल्सो वन ऑफ द थिंग विच वी ऑफर एज वन ऑफ द प्रोडक्ट. और इसकी आज की सिचुएशन में द डिमांड इज अगेन वेरी हाई.
इसकी किस तरीके से मार्केटिंग होगी, क्या होगी, वो मैं एक बार जब अपने प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को कवर कर लेता हूँ देन आई विल श्योरली शेयर इट विद यू कि हम लोग इसको, और एज ए फ्रेंचाइज पार्टनर अगर कोई जुड़ता है हमारे साथ तो उनको किस तरीके से इससे वैल्यू और बेनिफिट मिल सकता है. सर कैन वी प्रोसीड टू द नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. Yes, just one second, sir, on the same page. This is, as I mentioned, is one of the new services which we have started, which we launched in December last year. We have also entered into the online learning content space. So, ek bahut badi market iski grow ho rahi hai aur ispe kafi players already kaam kar rahe hain, jaise aapne sunay honge known name jinki advertisements aap dekhte hain. हमने इस कॉन्सेप्ट को स्टार्ट किया है विद अ बिट ऑफ डिफरेंस. तो हम लोग यहाँ पे डिजिटल लर्निंग कंटेंट तो प्रोवाइड करा ही रहे हैं. दिस इज SIBIL इज द नेम ऑफ द सब्सिडरी विच वी हैव स्टार्टेड. दिस इज एन 100% सब्सिडरी ऑफ अवर पेरेंट कंपनी हमिंगबर्ड एजुकेशन लिमिटेड. इट स्टैंड फॉर सोलास्टिक इंफॉर्मेशन ब्यूरो फॉर इंस्टीट्यूशन एंड लर्नर्स. तो यहाँ पे हमारे दो कोर पर्पस हैं. फर्स्ट कोर पर्पस, अ वेरी अफोर्डेबल डिजिटल लर्निंग कंटेंट for school students as well as for college students जो कोई competitive examination की preparation कर रहे हैं. तो मात्र 1,000 rupees plus GST में हम लोग school student का content provide करा रहे हैं यहाँ पे, जिसके अंदर बच्चों को video tutorials in 2D 3D animated form हमारी तरफ से provide कराए जाते हैं. So that at least a basic self learning का platform जो आज की तारीख में market में मतलब 8-10 हजार से स्टार्ट होके 40-50 हजार तक भी जाता है डिपेंडिंग ऑन द कंपनी टू कंपनी, वो मात्र 1,000 rupees में फॉर अ इंटायर ईयर बच्चे को मुहैया हो जाए. एंड दैट टू व्हेन आई एम सेइंग वन ईयर, इट इज 12 मंथ्स ड्यूरेशन. तो अगर कोई मिड सेशन में भी ज्वाइन करता है तो उसको हम लोग क्लास अपग्रेड का ऑप्शन देते हैं फॉर द रिमेनिंग टाइम. तो दिस इज अ यूनिक कॉन्सेप्ट. सेकेंड ऑफ ऑल, थ्रू सिबिल एज आई मेंशन इट्स अ सोलास्टिक इवैल्यूएशन प्लेटफॉर्म. हमारा जो परफुल्ड पर्पस है कि अभी तक हम जो भी एक्टिविटीज बच्चों की देखते हैं, चाहे वो स्कूल असेसमेंट्स हो, कोई एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज हो, जैसे हमारी पेरेंट कंपनी ऑलरेडी इतने सालों से ओलंपियाड कराती है, बट कहीं ना कहीं हम एक 360 डिग्री प्रोफाइल बच्चे की कवर नहीं कर पाते. तो हम सिबिल के थ्रू वी आर स्टार्टिंग विद इंडियाज फर्स्ट सोलास्टिक इंडेक्स, जहां बच्चों की ओवरऑल परफॉर्मेंस को मॉनिटर करके हम उनको एक स्कोर प्रोवाइड कर रहे हैं, विच विल बी बेनिफिटिंग देम फॉर द स्कॉलरशिप्स एंड लॉट ऑफ एड ऑन बेनिफिट्स दैट आर गोइंग टू बी एडेड इन इट. तो एंड मोर इंपॉर्टेंटली फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ बिजनेस, दिस इज इंडियाज फर्स्ट स्ट्रक्चरल प्लेटफॉर्म विच इज अ सब्सिडरी ऑफ अ लिस्टेड कंपनी ऑफरिंग ऑनलाइन एजुकेशन इन अ डायरेक्ट सेलिंग मोड ऑल्सो. सो दैट्स एन एड ऑन अपॉर्चुनिटी विच विल बी अवेलेबल विद ऑल अवर फ्रेंचाइज पार्टनर टू टेक इट फॉरवर्ड. This is the current product structure which we have right now. Sir, can we proceed to the next slide, please? We can continue to move further. आप इसको skip कर दीजिए sir. We can take it forward, sir. This is related with Sybil only. I think once I discuss the franchise details, I will cover up on these points also. So, as what we are doing in Sybil, as I mentioned, that our basic marketing strategy is that we are covering it through direct selling in a proper legitimate structure. So, it opens up a huge opportunity because हमारा जो एक कंज्यूमर है उसको एक वन ऑफ द फास्टेस्ट ग्रोइंग जो एडटेक सेक्टर है आज की तारीख में, जहां डिमांड हर घर में है, उसके साथ जुड़ के एक रेपुटेड एंड एस्टैब्लिश ब्रांड के साथ कमाने का भी अपॉर्चुनिटी का जरिया ओपन अप हो जाता है. तो दैट बिकम्स पार्ट ऑफ द नेटवर्क प्रमोशंस दैट वी आर ऑल्सो डूइंग. नाउ कमिंग टू द बिजनेस पार्ट ऑफ इट सर, कि व्हाट इज द फ्रेंचाइज एंड हाउ इट विल बेनिफिट. सी फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, मैंने आपको जो प्रोडक्ट का एक ओवरव्यू दिया है, कंपनी का एक बैकग्राउंड बताया है, आई होप आप लोग उस चीज से रिलेट कर पाए हो कि
कि ये ऑर्गेनाइजेशन ऑलरेडी एक बहुत अच्छे टाइम से अपनी सर्विसेज को मुहैया करा रही है. फ्रेंचाइजिंग इज स्टिल न्यू टू अस. हम लोगों ने फ्रेंचाइजिंग पिछले 1.5-2 साल पहले ही स्टार्ट करी है और इसके अंदर भी वी वर लुकिंग एट द बेस्ट सुटेड मॉडल. बिकॉज जब हम लोग फ्रेंचाइज स्टार्ट करते हैं तो नॉर्मल एक फ्रेंचाइज का रूटीन ये होता है कि आप हमारा एक सेटअप हमारे हिसाब से डेवलप करेंगे, यू इन्वेस्ट, गिव अस एन एक्स अमाउंट ऑफ मनी, यू पे अस ए फ्रेंचाइज फी एंड ऑन एवरी सेल यू आर पेइंग अ रॉयल्टी, जिसको हम जनरली फ्रेंचाइज ऑन फ्रेंचाइज ऑपरेटेड काइंड ऑफ मॉडल्स बोलते हैं. मुझे लगता है आज की सिचुएशन बहुत चेंज हो गई है एक टिपिकल फ्रेंचाइज मॉडल को लेके जाने के लिए, बिकॉज अभी रिस्क बहुत ज्यादा है. पेंडेमिक की वजह से फिजिकल आउटलेट्स आर नॉट डूइंग वेरी वेल एंड कोई भी मेजर कॉस्ट ओवरहेड अगर हम एज ए ब्रांड अपने फ्रेंचाइज पार्टनर के ऊपर डालते हैं तो उसमें उस फ्रेंचाइज पार्टनर का आरओआई अचीव करना और अपने ब्रेक इवंस को लेके आना बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है. हमने अपने पूरे मॉडल को रिवाइज किया एंड वी स्टार्टेड विद अ एब्सोल्युटली न्यू कॉन्सेप्ट जो हमें लगता है इज अ विन विन पार्टनरशिप फॉर एनीवन हु जॉइन हैंड्स विद अस. टू सिंप्लीफाई द थिंग्स, व्हाटएवर बिजनेस प्रोसेस जो हम लोग चलाते हैं उस बिजनेस प्रोसेस को हम लोगों ने दो भाग में बांट दिया. वी हैव द फ्रंट एंड ऑफ द बिजनेस एंड देन वी हैव द बैक एंड ऑफ द बिजनेस. तो एज ए फ्रेंचाइज पार्टनर आपका जो एक मेजर रोल होगा वो होगा हमारे फ्रंट एंड को हैंडल करने का, जहां की आपकी जो मेजर लागत या कॉस्ट किसी भी बिजनेस अपॉर्चुनिटी में लगती है वो लगती है आपके सिस्टम्स ऑपरेशंस और आपके इनिशियल लेवल की जो प्रमोशंस एंड मार्केटिंग में जो आप पैसा खर्च करते हैं वहां पे. वो एक्टिविटीज सारा ऑपरेशनल रिलेटेड वर्क कंपनी अपने एंड पे हैंडल करती है. तो इट बिकम्स अ वेरी सेफ अपॉर्चुनिटी जहां पे आपको कोई इंफ्रास्ट्रक्चर में पैसा लगाने की जरूरत नहीं है. तो द बिगेस्ट एडवांटेज विच यू हैव इज दैट आपका रिस्क बहुत हाई लेवल तक मिटिगेट हो जाता है. बिकॉज जब हम एक कोई भी नया बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो एक सबसे बड़ा रिस्क हमारा यही होता है कि मैंने जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट करी मेरी वो कब रिकवर होगी, पहली बात. दूसरा, एक बिजनेस को स्टार्ट करने में हमारी कैपिटल इन्वेस्टमेंट तो लगती है बट इसके अलावा हमें अपनी वर्किंग कैपिटल इन्वेस्टमेंट भी लगानी पड़ती है, जो हमारे को एटलीस्ट एक बिजनेस को एक ऑनेस्ट एफर्ट के साथ 6 महीने से 1 साल तक चलाना पड़ेगा, जिसके लिए आपको रेंट्स भी आएंगे, सैलरीज भी आएंगी, आपके आउटलेट रिलेटेड या आपके बिजनेस रिलेटेड मार्केटिंग एक्सपेंसेस भी होंगे जो आप ही को बियर करने हैं. अनफॉर्चुनेटली अगर वो बिजनेस सर्वाइव नहीं कर पाया या उस लेवल पे नहीं पहुंच पाया तो वो आपकी मंथली ऑपरेटिंग लॉस खड़ा होना चालू हो जाता है और सूनर और लेटर इट गोज इन दैट वे जहां पे हमें उसको अनफॉर्चुनेटली क्लोज करना पड़ जाता है. इन दिस केस एज आई मेंशन्ड कि हमने अपने बिजनेस प्रोसेस को इक्वली एक तरीके से बांट दिया है, जहां बिजनेस का फ्रंट एंड पार्ट इज विद आवर फ्रेंचाइज पार्टनर एंड कंपनी विद इस प्री एग्जिस्टिंग सेटअप इज प्रोवाइडिंग द ऑपरेशनल सपोर्ट टू यू टू अक्रॉस इंडिया द वे वी आर वर्किंग. तो इन दिस मैनर आपका कोई कैपिटल इन्वेस्टमेंट नहीं है, तो इट्स ए जीरो इंफ्रास्ट्रक्चर मॉडल. सेकेंड थिंग, देखिये वी एज ए कंपनी वेरी स्ट्रांगली बिलीव और हमने जब अपने मॉडल को रिवाइज किया तो जैसे मैंने आपको बताया कि वी वर थिंकिंग ऑन दोज लाइंस की व्हाट कैन बी अ विन विन बेनिफिट फॉर यू. आई डोंट लुक इट फ्रॉम अ पॉइंट कि सिर्फ मेरी जो ब्रांड की एक्वायर करने की लेगेसी है उसके लिए मैं आपसे एक हेफ्टी अमाउंट चार्ज करूं. तो हमारे मॉडल के अंदर हमने अभी जो करंट प्रोविजन रखे हैं इसमें हम लोगों ने जीरो फ्रेंचाइज फी मॉडल इंट्रोड्यूस किया है. मतलब आपको ब्रांड के साथ जुड़ने के लिए सिर्फ नाम लेने के लिए आपको कोई फ्रेंचाइज फी पे नहीं करनी. थर्ड पार्ट इज दैट एवरी कंपनी हैज सम फॉर्म ऑफ द रॉयल्टी स्ट्रक्चर. इन आवर केस आवर रॉयल्टी मॉडल्स प्योरली फॉर द बिजनेस दैट यू आर डूइंग इज नॉट देयर. तो इट्स अ जीरो रॉयल्टी मॉडल ऑल्सो देयर विद यू. आई होप ये तीनों पॉइंट आपको क्लियर हुए होंगे. तो वी डोंट हैव एनी इंफ्रास्ट्रक्चर रिक्वायरमेंट, यू कैन ऑपरेट इट ऑफ योर ओन. और इन केस आप अगर कोई एग्जिस्टिंग लाइन ऑफ वर्क में हैं, आप वो करंट इंफ्रास्ट्रक्चर करंट टीम के साथ ही वर्कआउट स्टार्ट कर सकते हैं. सेकंड, देयर इज नो फ्रेंचाइज फी फॉर जॉइनिंग एंड एसोसिएटिंग विद द ब्रांड. एंड थर्ड, वी डोंट हैव अ रॉयल्टी स्ट्रक्चर इन प्लेस. नाउ हाउ यू विल बेनिफिट एंड हाउ वी विल बेनिफिट, आई थिंक वो बात भी हमें समझनी चाहिए.
तो जैसे मैंने आपको बताया कि प्रोडक्ट हैज अ गुड डिमांड, ऑल द प्रोडक्ट्स आर डूइंग फेयरली वेल इन द मार्केट. हमिंगबर्ड एक ऑलरेडी नोन एंड एस्टैब्लिश्ड ब्रांड है, स्पेशली इन द स्कूल सेगमेंट. पेंडेमिक के बाद से हमारे जो ओलंपियाड सर्विसेज थे, जो वन ऑफ आवर कोर प्रोडक्ट्स हैं, उसको भी हमने ऑनलाइन माइग्रेट कर दिया है पिछले साल से. और नाउ वी हैव अ प्लेटफॉर्म जहां पे हम B2B तो प्रमोट करते ही हैं, जहां पे हम स्कूल्स के साथ टाई अप करते हैं विद अ कंप्लीट एंड ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रोसेस. तो आपको किसी को भी स्कूल में आज की सिचुएशन में फिजिकल कलेक्शंस फॉलो अप विद द स्टूडेंट्स के पीछे नहीं पड़ना है. हमारा सारा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रोसेस इंटीग्रेटेड है, जो स्कूल को डैशबोर्ड एक्सेस के थ्रू हम लोग प्रोवाइड कराते हैं, सो दैट स्कूल कैन ऑल्सो कीप अ ट्रैक कि कितने बच्चे किस सब्जेक्ट्स में रजिस्टर हो रहे हैं. एंड सिमिलर एक्सेस रेगुलर रिपोर्ट स्ट्रक्चर वुड बी अवेलेबल, सो दैट यू ऑल्सो नो कि किस तरीके की वर्किंग वर्कआउट हो रही है. हमारे कोर टू प्रिंसिपल हैं जिसके ऊपर हम अपना फ्रेंचाइज मॉडल को एस्टैब्लिश करते हैं और उसके बेसिस पे हम लोग काम करते हैं. आई थिंक द फर्स्ट पार्ट विच इज द यू कैन से द बेसिक प्रिंसिपल ऑफ आवर फ्रेंचाइजिंग जब हमने रिवाइज किया वो ये है विच वी वर्क ऑन द लाइन्स ऑफ दैट वी वर्क ऑन क्लाइंट मैपिंग. तो वेन आई से क्लाइंट मैपिंग, हमारे केस में वी डोंट वॉन्ट एनी पार्टनर टू हैव एनी रिस्ट्रिक्शन अगर आप काम करने में इच्छुक हैं. बिकॉज देखिए सर, एक चीज समझनी बहुत जरूरी है कि हमारे बिजनेस की अपॉर्चुनिटी में आपको थोड़ा सा इनिशियल आउटरीच रखना पड़ेगा. इट इज नॉट ए ब्रिक एंड मोटर स्टोर जहां पे आप एक्सपेक्ट करेंगे कि समवन विल वॉक इन. बिकॉज वहां पे क्या होता है, उसकी अपने प्रोज एंड कॉन्स हैं. बिकॉज वहां पे आपकी कॉस्ट पहले दिन से लगनी चालू हो जाती है, इररिस्पेक्टिव आपका कोई फुटफॉल आ रहा है या नहीं. एंड देन यू आर 100% इंगेज फ्रॉम प्रॉब्ली मॉर्निंग 8:30-9 AM टू लेट इवनिंग्स ऑल्सो डिपेंडिंग ऑन द इंडस्ट्री एंड द वर्क दैट यू आर ज्वाइनिंग. इन आवर केस इट्स अ फ्लेक्सिबिलिटी विच यू हैव इन हैंड, दैट इज द बिगेस्ट एडवांटेज and still a huge earning potential that comes to you. Coming back to the point, how it will benefit, the first part is a client mapping. If you have connects and if you feel you are been involved with any school, have links, you can cover up for certain region, any partner can reach out to a particular school or college, and if that particular school and college converts, then in that case, that school or college would be mapped to you. That is the first part through which we are covering our franchise working opportunity. Second, and the which is a linking part of our foundation in comparison to the first point, is that active partner profiling. Hamara ek system evaluate karta hai ki what all partners have an active profiling. When I say active, I am not talking about ki aap kitna business convert karte hain. We are only talking about ki aap regular promotions mein involved hain ya nahin. In our case, I don't want someone to invest his money, time, effort, but end of the day, due to some reasons, उसके बाद वो हमारे साथ किसी वजह से regularly involved नहीं हो पा रहे, because in that case, ना तो वो benefit उठा पाएंगे, ना हम उठा पाएंगे. So the more active you are, the more support you will get from our side. So it's a very simple, and we have a structured platform. अभी because जैसे मैंने आपको बताया कि हमारी franchising का जो sector है, वो बड़ी ही nascent stage पे है. We have around 15-16 odd franchise partners जो अभी हमारे साथ जुड़ के इसमें काम कर रहे हैं. और majorly जो हमारी outreach है, हमारी अभी pan India जितनी भी major cities हैं across, वहाँ पे हम अपने franchise partners लेके जाना चाहते हैं. एक example के तौर पे बात करूँ, maybe for an example, a city like a Ghaziabad would be having nothing less than 800 schools or probably nothing less than around 100 plus good colleges to which we can target. And I cannot even mention the number of coaching institute that it can have. It can be in thousands. So the potential size of the market is huge, even in a small city and a districts. So यहाँ पे आपके पास एक open ground है. आप उस ground के साथ जुड़ के workout कर सकते हैं. There will be robust support which will be available, starting from giving you product training, giving you a manager support from our side who will help you in your trainings, in your con calls, in any important client meetings which you might be having. वहाँ पे आपको जो अगर online support हमारी तरफ से चाहिए होगा, we would be available. The most important part, many of my franchise partner जो हमारे साथ already जुड़े भी हैं, उनका they are not from IT background.
अब हमारे पास आईटी रिलेटेड प्रोडक्ट्स भी हैं, जैसे स्कूल ईआरपी मैंने आपसे शेयर किया या लाइव क्लासेस प्लेटफॉर्म शेयर किए। इस केस में आपका एज ए फ्रेंचाइज पार्टनर जो रोल है, आप किसी भी स्कूल में एक डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी से मिलते हैं तो आपने सिर्फ एक डेमो फिक्स करना है। एज आई मेंशन द बिजनेस प्रोसेस का बैकएंड पार्ट वो हमारे पोस्ट सेल्स स्टार्ट नहीं होता, वो इवन प्री सेल्स भी स्टार्ट हो जाता है। तो प्री सेल सपोर्ट के तौर पे हमारी ही टेक सपोर्ट की टीम उस स्कूल का ऑनलाइन डेमो लेगी। वंस द स्कूल गेट कन्वर्टेड द स्कूल गेट मैप टू यू एंड यू विल बी हैविंग योर इनकम अपॉर्चुनिटी कमिंग टू यू। तो दिस इज द वे द स्ट्रक्चर वर्क्स। इसमें हम लोगों ने के फ्रेंचाइज मॉडल की वर्किंग, सर कैन वी शेयर द सेकंड प्रेजेंटेशन, आई विल डिस्कस ऑन द बिजनेस पार्ट ऑफ इट। श्योर मिस्टर पीयूष, 1 मिनट। Yeah, thank you, sir. So as I mentioned regarding the brand, the product portfolio, how the franchise opportunity is structured for us. So it's a very, very simple model and it's a win-win situation where your risk is very low and the earning potentials are very high. From the commercial point that if you join our brand, then what would be the kind of earning opportunity it can open up for you? एक मैं उसको आपके एक समरी फॉर्म में मैं आपको उसके साथ लेके जाऊंगा सो दैट आप इस प्रेजेंटेशन के थ्रू एक ओवरव्यू समझ पाएं। और जैसे मैंने आपको बताया द मोर एक्टिव यू आर द मोर द चांसेस ऑफ यू गेटिंग बेनिफिट फ्रॉम योर डायरेक्ट एफर्ट्स एज वेल एज आपको कंपनी के तरफ से भी लीड सपोर्ट एग्जिस्टिंग स्कूल की मैपिंग तक प्रोवाइड होती है। एंड मोर स्पेशली नाउ व्हेन द प्लेटफॉर्म इज ऑनलाइन, स्पेशली द ऑनलाइन ओलंपियाड्स, the online spell bee competition which we are doing, the Sybil products that we have started, yahan pe aapko direct sales ke through earning ki to opportunity hai hi hai, iske alawa jab ek legacy build ho jati hai to aapki ek royalty earnings ki opportunity bhi open up ho jati hai. To ye kis tarike se work karta hai, kya hamara revenue share ka parameter hai, aur agar aap jab judte hain to what is the investment aur wo investment kis purpose ke liye utilize hoti hai, मैं आपसे एक वो भी शेयर करता हूं। सर कैन वी प्रोसीड टू द नेक्स्ट स्लाइड। यस बस यहीं पे सर। तो एज यू सी वी हैव अ मॉडल इन विच वी वर्क। तो इन दिस एज आई मेंशन्ड कि हमारी एक हम लोगों ने इस मॉडल के अंदर अपनी जो इन्वेस्टमेंट है दैट इज 1 लाख प्लस जीएसटी जो रखी हुई है। अब इसका वर्किंग किस तरीके से डिसाइड होता है कि जैसे मैंने आपको बताया कि ना तो आप फ्रेंचाइज फी के नाम पे वो पैसा दे रहे हैं ना वो रॉयल्टी के या किसी और एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट इन द इंफ्रास्ट्रक्चर के मॉडल के नाम पे पैसा दे रहे हैं। हम लोग आपको एक तरीके से अपफ्रंट स्टॉक प्रोवाइड करते हैं जिसके दो बेनिफिट मिलते हैं आपको कि यू हैव अ वैल्यू बेनिफिट इन फ्रंट ऑफ यू विद रिगार्डिंग टू द स्टॉक, आपको करंट प्रिवेलिंग प्राइस पे अवेलेबल रह जाता है। एंड दूसरा बेनिफिट ये है यू गेट ए हायर मार्जिन बीन अवेलेबल विथ यू फॉर दिस। तो हमारे केस के अंदर हम लोग जो अभी वर्किंग प्रोवाइड कर रहे हैं कि अगर कोई 1 लाख का इन्वेस्टमेंट करता है तो दे हैव एन अपफ्रंट अपॉर्चुनिटी जहां हमारी प्रीपेड एग्जामिनेशन कीज हम उनको प्रोवाइड कराते हैं। तो जैसे हमने उसको वैल्यू बेनिफिट आपको बाइफर्केट करके दिया होगा कि 50,000 वी गिव यू फॉर द ओलंपियाड्स एंड स्पेल बी एंड रिमेनिंग 1 लाख वैल्यू वर्थ ऑफ कीज यू गेट इट फॉर सिविल एग्जामिनेशन। तो इन दैट वे जस्ट बाय इन्वेस्टिंग आप पहले दिन से ही आपकी 1.5 गुना वैल्यू का स्टॉक आपके पास आ गया है एंड दैट टू द मार्जिन आर ओवर एंड अबव। तो ऐसा नहीं है कि इसके अंदर मार्जिन इंक्लूडेड है, ये बेच के तो जो आप करेंगे वो आपको मिलेगा ही, इसके अलावा भी वट एवर सेल्स दैट इज हैपनिंग उसके अंदर भी आपको अर्निंग की अपॉर्चुनिटीज ओपन अप होंगी। हमारी फ्रेंचाइज अपॉर्चुनिटी 2 साल के कॉन्ट्रैक्ट पीरियड के साथ होती है एंड आफ्टर 2 ईयर्स यू कैन रिन्यू दिस कॉन्ट्रैक्ट with a cost of 11,000 per month. इसको थोड़ा सा नीचे कर सकते हैं सर, मैं इसकी एक estimated working हम लोगों ने plan out करी हुई है, मैं एक बार आप लोगों के साथ वो शेयर कर देता हूँ so that आपको एक idea लग जाए। बस सर जैसे हम लोगों ने इसकी working plan out करी to give you an idea कि आपके लिए इसमें earning का potential किस तरीके से open up हो सकता है, तो हम लोगों ने अपने हर product को as a segment के तौर पे consider किया है।
जहां पे अगर आज आप हमारे ऑनलाइन या ऑफलाइन जो भी, जैसे करंट सिचुएशन में तो ऑनलाइन ओलंपियाड्स हैं, बट प्रॉब्ली लेट्स से फ्रॉम द कमिंग सेशन जो नेक्स्ट आएगा एकेडमिक ईयर का, उसमें अगर ये ऑफलाइन हो जाते हैं तो बोथ द ऑप्शंस वुड बी अवेलेबल विद अस, वेयर वी आर कवरिंग वाया स्कूल्स आल्सो, और करंटली ऑनलाइन होने की वजह से हम इसमें B2C सेगमेंट में भी डायरेक्टली पेरेंट्स को अपने साथ इंटीग्रेट कर रहे हैं, तो पेरेंट्स अपने बच्चों को हमारे ऑनलाइन ओलंपियाड्स के लिए डायरेक्टली भी रजिस्टर कर सकते हैं। तो अगर पहले हम बात करते हैं ऑनलाइन अपने ओलंपियाड सेक्टर की, तो हमारी जो पर ओलंपियाड की कॉस्ट होती है दैट इज ओनली 200 रुपीज इंक्लूडिंग द स्टडी मटेरियल दैट वी आर प्रोवाइडिंग। अब ये 200 रुपए में अगर, जैसे मैंने आपको बताया था बच्चे को क्या क्या मिलता है, उसको एक फ्री स्टडी मटेरियल मिलता है हमारी तरफ से विच इज ए कम्प्लीट सीरीज इन इटसेल्फ, जो मार्केट में वैसे अगर कोई लेने जाए तो शायद वो 1,500-2,000 रुपए की पड़ेगी, यहाँ उसको प्रोवाइड करा दिया जाता है। देन ही पार्टिसिपेट ऑनलाइन फॉर अवर एग्जाम विच इज वी कॉल्ड एज लेवल 1 एग्जाम, दैट इज अगेन ए नेशनल लेवल एग्जाम, जब वो पार्टिसिपेट करता है। वंस ही कंप्लीट दैट एग्जाम ही गेट अ सर्टिफिकेशन फ्रॉम अवर साइड। स्टूडेंट्स हु क्वालिफाई वेल, हु अचीव अ सर्टेन क्राइटेरिया ऑफ मेरिट विच इज 70% एंड अबव, दे गेट क्वालिफाइड फॉर लेवल 2, और हम लेवल 2 में भी डोंट चार्ज एनी फीस, विच इज अ मेरिट लेवल, जहां पे हम बच्चों को अवार्ड एंड रिवॉर्ड ऑफ कैश स्कॉलरशिप्स ऑफ 50,000, 25,000, जोनल रैंक्स, उसके बेसिस में भी प्रोवाइड कराते हैं ये सारा स्ट्रक्चर। तो जो बच्चे से कॉस्ट चार्ज होती है दैट इज ओनली 200। तो मतलब पर्पस आपको बताने का ये है कि आई होप ये समझ पाए कि इट्स अ लो कॉस्ट हाई वॉल्यूम बिजनेस मॉडल। तो हम एक कस्टमर से, अब जब हम एक स्कूल में जाते हैं जहां 1,000-1,500 की स्ट्रेंथ होती है, एंड इफ स्कूल्स कन्वर्ट्स, वी हैव एन एवरेज पेनिट्रेशन ऑफ एनीथिंग बिटवीन 300-350 स्टूडेंट्स गेटिंग रजिस्टर्ड विद अस। और जब 300-350 बच्चा रजिस्टर्ड होता है तो कोई सब्जेक्ट बच्चा एक में करता है, कोई दो में करता है, कोई चार में भी पार्टिसिपेट करता है। तो एवरेज रजिस्ट्रेशन पर स्कूल कैन बी एनीथिंग बिटवीन 400-500 ओलंपियाड रजिस्ट्रेशन दैट इज कमिंग फ्रॉम देयर साइड। तो अगर हम इसके एक सिंपल अंडरस्टैंडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, एक ऐसा नंबर जो हम कहीं से भी बैठ के अचीव कर सकते हैं, उसकी एक कैलकुलेशन हम लोगों ने इसके थ्रू वर्कआउट करी है कि अगर मात्र हमारी जो 200 रुपए की कॉस्ट स्कूल चार्ज करता है, इसमें 40 रुपीज वी गिव इट बैक टू द स्कूल फॉर देयर सर्विस सपोर्ट, विच इज एन ऑनोरियम अमाउंट गिवन बैक टू द स्कूल फॉर कोऑर्डिनेटिंग, फॉर फैसिलिटेटिंग दिस एक्टिविटी। तो नेट हमारे पास 160 रुपीज है जो हमारे पास आते हैं एक स्कूल की तरफ से। एक एवरेज अगर हम लोगों ने लिया कि एग्जामिनेशन पर स्कूल अगर 150-200 बच्चा पार्टिसिपेट करता है, और मैं मात्र 200 एग्जामिनेशन जो हमारी करंट नेशनल एवरेज से भी कम है, अगर उतने भी कन्वर्ट होते हैं तो क्या हम लोग रीच आउट करते हैं। ओलंपियाड जो प्रोडक्ट है, स्पेशली जब हम स्कूल सेक्टर में काम करते हैं, तो ये एक B2B प्रोडक्ट है, और इस केस में एग्जामिनेशन इसका वंस इन ईयर होता है। तो हमारा नॉर्मली एग्जामिनेशन शेड्यूल नवंबर में होते हैं, और रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस और हमारी मार्केटिंग एक नए सेशन के स्टार्ट होने से अप्रैल ऑनवर्ड स्टार्ट हो जाती है। तो अवर मार्केटिंग सेशंस आर ऑलरेडी गोइंग ऑन फॉर द करंट एकेडमिक ईयर, एंड वी आर ऑलरेडी हैविंग अ गुड नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशंस एंड कंफर्मेशंस फ्रॉम द स्कूल कमिंग इनटू अस। तो इन दैट वे, इवन इफ यू टारगेट ओनली 20 स्कूल्स गेटिंग एसोसिएटेड, तो उस केस में हमारे 4,000 रजिस्ट्रेशंस आते हैं। अगर हम इसके बिजनेस वॉल्यूम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, जहां हमारा रेवेन्यू पर शेयर अप्रोक्सीमेटली 22 रुपीज हमारे फ्रेंचाइज पार्टनर को जाता है, तो यू हैव एन अर्निंग अपॉर्चुनिटी ऑफ अप्रोक्सीमेटली 88,000 रुपीज कमिंग टू यू फ्रॉम दिस वन प्रोडक्ट राइट नाउ। तो दीज आर वेरी वेरी लोअर साइड नंबर्स विच वी हैव मेंशन्ड हियर राइट नाउ, बिकॉज व्हाट वी बिलीव कि मुझे आपको बहुत ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक नंबर दिखाने की जरूरत नहीं है, बट अगर आप एक मार्केट साइज को समझें कि एक छोटे से शहर में एक स्कूल के अंदर भी अगर एक 1,500 बच्चे जाते हैं, और अगर मेरे शहर में आज अगर 300-400 भी अच्छे स्कूल हैं, तो व्हाट इज द काइंड ऑफ पोटेंशियल जिसको मैं आउटरीच कर सकता हूं। और इसके अलावा B2C मार्केट हमारे लिए ओपन है, कोचिंग सेंटर्स हमारे लिए ओपन है, जिनके थ्रू हम लोग अपने रजिस्ट्रेशन को फर्दर एक्सपेंड कर सकते हैं। तो सेकेंड पार्ट इसको थोड़ा सा सर और आगे पीछे कर दीजिए प्लीज। अशोक सर, आई विल रिक्वेस्ट अगर आप थोड़ा सा स्लाइड को एक बार और नीचे पुश कर दें। श्योर मिस्टर पीयूष। यस, तो ऊपर वाले स्लैब में, नहीं ऊपर वाले स्लैब में सर, नहीं तो थोड़ा ऊपर जाना है सर। ओके, वन सेक्शन गॉट लॉस्ट, बस ये वाला सर। यस, तो दिस इज द सेकंड प्रोडक्ट सर, वेयर वी हैव मेंशनड सिविल एग्जामिनेशंस। दैट इज अगेन वन ऑफ द बिग एडवांटेजेस, बिकॉज ये हमारा जो सिविल एग्जामिनेशन का स्ट्रक्चर है,
that is very much in line with the national education policy of 2020 guidelines. So aapne agar kisi ne bhi national education policy ko go through kara hoga to ek bahut bada emphasize diya gaya hai ki bachcho ko rote learning से हमें दूर लेके जाना है और ऐसी एक्टिविटीज पे फोकस करना है जो कॉन्सेप्चुअल नॉलेज पे काम करती हैं। सिविल एग्जामिनेशन अपने आप में एक बहुत यूनिक प्रोडक्ट है। इसमें हम फॉर द फर्स्ट टाइम 5 कोर सब्जेक्ट्स विच इज मैथ साइंस इंग्लिश आर द कोर सब्जेक्ट्स। वी हैव एडेड कंप्यूटर एंड वी हैव एडेड रीजनिंग बिकॉज रीजनिंग को एक अलग सब्जेक्ट के तौर पर भी एनईपी के अंदर हाईलाइट किया गया है कि दिस इज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट स्किल्स सेट जो हमें बच्चों के अंदर डालना है। ये पांचों सब्जेक्ट का एक कॉमन एग्जामिनेशन हम लोगों ने क्रिएट किया है विच इज फॉर 100 क्वेश्चंस 100 मार्क्स और इसमें एक हम लोगों ने बहुत ही इफेक्टिव प्राइस विच इज एट अ कॉस्ट ऑफ ओनली 400 रुपीज वी आर प्रमोटिंग इट। अब इसमें हमारा एक प्लेटफॉर्म है कि जो भी फ्रेंचाइज पार्टनर हमारे साथ जुड़ते हैं वो हमारे इंस्टीट्यूशनल सेल्स पार्टनर फॉर द सिविल की अपॉर्चुनिटी उनके लिए अवेलेबल हो जाती है। तो इस केस में जैसे मैंने आपको बताया कि 400 रुपए का एग्जाम रहता है, 100 rupees we give it to the school as an honorarium for their service and support, 300 is what we get. Jab ek franchise partner hamare sath join karta hai, usko ek opportunity iske andar rehti hai ki kis tarike se uska margin workout hoga, kaise uski working rahegi. To agar hum wahi ek fundamental ko leke chale ki on an average even if we get only 150 registration per school and where we are only converting 20 schools, we are having a registration of around 3000 coming to us in an entire exercise. So your business volume 3000 into 400 approximately it is going to be like this and aapka jo commission percentage hai wo 108 rupees ke hisab se lagbhag 324000 rupees ka ek revenue option aapke liye create karta hai. And I'll surely would like to highlight civil examination is an opportunity jahan bachchon ki cash scholarships उनको मिनिमम 3-3 मंथ ड्यूरेशन के लिए मिलती है। तो यहाँ पे एडवांटेज ये रहता है कि बच्चा रिपीट करता है आफ्टर गिविंग वन। इट इज नॉट लाइक ओलंपियाड जो साल में एक बार हो रहा है, यहाँ पे बच्चा 3 महीने बाद चाहे तो अपने सिविल स्कोर को इंप्रूव करने के लिए दोबारा से एग्जाम दे सकता है जिससे कि उसकी स्कॉलरशिप कंटिन्यू रहे। तो वी हैव एवरी मंथ वी हैव एग्जामिनेशन स्लॉट बट वी अज्यूम दैट अ वन चाइल्ड वुड बी टारगेटेड एटलीस्ट फॉर 2 एग्जाम्स इन एन एकेडमिक कैलेंडर मिनिमम बाय द स्कूल। So in that way, it opens up, maybe this revenue opportunity could even be double than what I am discussing right now. But again, जैसे मैंने आप लोगों को पहले बोला कि मेरा आइडिया यहाँ पे आपको एक बहुत रोजी पिक्चर दिखाने का नहीं है, I am giving you actual facts and I am showing those numbers जो हम easily penetrate कर पाए एक business के साथ। Yes sir, we can proceed to the next slide sir. Yes sir, so we have this platform as I mentioned, LMS, which is your learning management solution and your online examination module for school. We have a workout a structured cost for this ki jo hamara online examination ka module hai, we are currently selling it at a cost of approximately 15,000 depending on the school size and the overall things. Average price hamari yahi hai. Agar hum isme average examination per school 10,000 bhi leke jate hain aur 20 schools ko target karte hain, so we are covering around 3 lakh worth of examinations with the revenue share to the franchise partner is 15% on this. The same share applies for our school ERP solution also, adding further revenue opportunity of 45,000 and 1,89,000 as is mentioned in the presentation. Yes sir, can we proceed to further sir? Yes. तो अगेन जैसे मैंने आपको मेंशन किया इन द ईआरपी पार्ट आल्सो सॉल्यूशन लेता है नॉट ओनली अ पर्टिकुलर मॉड्यूल। इन दिस पर्टिकुलर केस द बेस्ट पार्ट इज दैट कि वी गेट 100% कन्वर्जन ऑन द स्कूल। हमारे जितने भी बाकी प्रोडक्ट होते हैं वहां पेनिट्रेशन जो होती है वो कभी भी मैंडेटरी नहीं होती बिकॉज इट्स अ प्रोडक्ट विच इज अ वैल्यू एड बेनिफिट और एन एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी। स्कूल ऑलवेज रिकमेंडेड बट वो 100% पार्टिसिपेशन बहुत कम स्कूल से आता है। मेजरली अगर 1000 बच्चों का स्कूल है तो वी एक्सपेक्ट 300-400 रजिस्ट्रेशन कमिंग इन फ्रॉम दैट स्कूल। बट जब एक स्कूल ईआरपी इंटीग्रेट होता है तो बाय डिफॉल्ट उनका हर बच्चा हमारे साथ जुड़ता है। हमारी जो भी नेशनल एवरेज है दैट इज अराउंड 650-700 स्टूडेंट्स, क्योंकि छोटे स्कूल भी हैं और बड़े स्कूल भी हैं, प्ले स्कूल्स भी हैं और कॉलेजेस भी हैं। तो अगर हम एक नेशनल एवरेज लेके अपनी जो चलते हैं और उसी नंबर को हमने अपने
इस एस्टिमेट में हाईलाइट किया कि अगर 650 बच्चे आते हैं और पूरे साल के एफर्ट में अगर हम सिर्फ 15 स्कूल भी क्लोज करते हैं तो उस केस में हमारी इनकम की अपॉर्चुनिटी 2,34,000 रुपए एनुअल हो जाती है और यहाँ पे हमें पर मंथ रेवेन्यू पे आउट आ रहा है। अगर आप इस सारे रेवेन्यू को जोड़ते हैं तो इट क्रिएट्स एन इनकम अपॉर्चुनिटी ऑफ अप्रोक्सीमेटली 9,20,000 फॉर यू विच इज ऑन अ वेरी वेरी मॉडेस्ट साइड। अगर कोई एक्टिवली काम कर रहा है अपने एफर्ट्स को, और देखिए अगर आप देखेंगे तो हमारे हर प्रोडक्ट का ओवरलैप है। एक सेम स्कूल हमसे ओलंपियाड भी करवाता है, हमसे सिविल एग्जामिनेशन के लिए भी अपना इंटरेस्ट शो करता है, ईआरपी या लाइव क्लासेस के लिए भी मॉड्यूल है। तो इसमें एडवांटेज ये सबसे बड़ी रहती है कि एक लिमिटेड टाइम एंड एफर्ट के साथ एक मैक्सिमम अर्निंग अपॉर्चुनिटी आपके लिए ओपन होती है। दूसरा, इसमें डायमेंशंस आपको बहुत बढ़िया, बिकॉज इट इज राइट नाउ ऑनलाइन एजुकेशन और एजुकेशन रिलेटेड प्रोडक्ट इज वन ऑफ द फास्टेस्ट ग्रोइंग इंडस्ट्री एज ऑफ नाउ। तो मुझे लगता है हेल्थ केयर के बाद एजुकेशन इज वन सेक्टर जहां आई थिंक हर पेरेंट पैसा खर्च करता है। एवरी चाइल्ड टूडे इज इंटरेस्टेड टू अवेल एंड पार्टिसिपेट इन कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन। एवरी चाइल्ड टूडे इज ओपन टू एन आइडिया कि मुझे सेल्फ लर्निंग के लिए एक डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म चाहिए, और जब हम वो प्लेटफॉर्म उसको मात्र 1,000 रुपए में प्रोवाइड कराते हैं तो पेरेंट के लिए भी वो अपॉर्चुनिटी को अवेल करना बहुत इजी हो जाता है, और एनी ऑफ अवर फ्रेंचाइज पार्टनर एसोसिएटेड उनके लिए इस अपॉर्चुनिटी को आगे सेल करना। बिकॉज देखिए, अगर मेरा प्रोडक्ट बहुत कॉम्प्लेक्स है या मेरा प्रोडक्ट बहुत महंगा है तो ऑटोमेटिकली वहां आपके एफर्ट्स, टाइम और इन्वॉल्वमेंट बहुत ज्यादा लगेगी और कन्वर्जन उसके मुकाबले बहुत कम आएंगे। इन आवर केस द प्रोडक्ट्स आर वेरी लो कॉस्ट, कॉस्ट इफेक्टिव होने के साथ साथ क्वालिटी देयर इज नो कॉम्प्रोमाइज, वी आर एज गुड एज एनी गुड प्लेयर इन द मार्केट टूडे। तो कॉस्ट को लेके कहीं पे भी इशू नहीं है, क्वालिटी को लेके इशू नहीं है। मोर इम्पॉर्टेंटली, आपको एक रिपोर्टेड कंपनी जो 10 साल से एक लिस्टेड एंटिटी है उसका बैकग्राउंड मिलता है। जब आप स्कूल के सामने, सबसे पहली चीज स्कूल जो देखता है वो एक कंपनी की रेपुटेशन देखता है, बिकॉज कल को कोई भी प्रोडक्ट जो स्कूल अपने बच्चों में इंप्लीमेंट करता है और अगर उसके डिलीवरेबल्स, कमिटमेंट्स जो कंपनी दे रही है वो पूरे ना कर पाए तो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम में स्कूल आता है, बिकॉज पेरेंट तो स्कूल को ही पकड़ेंगे। इन आवर केस वी हैव द वन ऑफ द बिगेस्ट एडवांटेज बिकॉज वी हैव अवर प्रेजेंस। आपके पास ऑलरेडी एग्जाम्पल्स होंगे बड़े बड़े स्कूल्स के, चाहे वो आप डीपीएस की बात करें, आज नॉट ओनली इन इंडिया, इंटरनेशनली ऑल्सो 46 से ज्यादा डीपीएस की ब्रांचेस हमारे साथ हैं। अगर आप सदर्न इंडिया जाएंगे तो स्कूल्स लाइक रविंद्र भारती, चैतन्या, वन ऑफ द इंडियाज बिगेस्ट स्कूल सिटी मॉन्टेसरी इन लखनऊ, एंड देर आर सो मेनी विच आई कैन नेम, वेदर यू टॉक अबाउट द कॉर्पोरेट स्कूल्स। अगर आप गवर्नमेंट अफिलियेटेड स्कूल में जाएंगे जैसे केंद्रीय विद्यालय, आर्मी स्कूल्स, एयरफोर्स स्कूल्स, दे आर ऑल्सो अवर एग्जिस्टिंग क्लाइंटेल्स। तो आपके पास ऑलरेडी एक एग्जाम्पल्स हैं देने के लिए किसी भी अपने स्कूल में जहां आप जाके मार्केट कर रहे हैं इस प्रोडक्ट को। तो रेपुटेशन ऑफ द ब्रांड, द एग्जिस्टिंग आउटरीच विच वी ऑलरेडी हैव, द बैकएंड सपोर्ट विच वी प्रोवाइड, जीरो फ्रेंचाइज फी एंड रॉयल्टी मॉडल, absolutely low risk or I would say no risk opportunity, because जो आप investment company के साथ करते हैं उससे ज्यादा value का product आपको available हो जाता है which has no timeline। तो अगर आप ये लगता है कि भाई मैंने product लिया मुझे इतने time में ही वो सारे examinations execute करने हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये आपके पास पूरे academic session का time होता है, और अगर उसके बावजूद भी अगर कोई ऐसी activity है कि ज्यादा किसी वजह से वो चीज नहीं close हो पाई तो आपको हम इसका नेक्स्ट ईयर तक का, मतलब कॉन्ट्रैक्ट पीरियड तक का आपके पास इसमें टाइम एंड वैलिडिटी रहता है, विच आई थिंक इज अ वेरी बिग टाइम फॉर द काइंड ऑफ नंबर्स। 250 एग्जाम निकालने कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, और इसमें आपको कंप्लीट सपोर्ट हमारी तरफ से अवेलेबल कराया जाता है। तो दिस इज वॉट आई वुड लाइक टू समराइज, बिकॉज आई थिंक आई हैव गिवन यू एन अंडरस्टैंडिंग टू द कंपनी, द प्रोडक्ट, the business opportunity and the financial calculation, and I have summarized on the key benefits that as a franchise partner you would be getting. Apart from that, हमारे bonus and incentive schemes over and above the standard franchise वो भी आते हैं, वो भी available होते हैं on time to time depending on year, depending on the total registration which you are able to do. More importantly, all our franchise partner ऑल्सो गेट दी अपॉर्चुनिटी जहां वो अपने साथ अगर कोई रेफरल पार्टनर नेटवर्क को जोड़ना चाहें तो वो भी जोड़ सकते हैं, विच विल बिकम देयर पार्ट ऑफ द एक्सटेंडेड टीम टू कवर अ लार्जर एरिया। तो आज आप
इंडिया के किसी भी कोने में बैठ के एक एजुकेशन बिजनेस अपना स्टार्ट कर सकते हैं, जिसमें आपको मल्टीपल प्रोडक्ट का पोर्टफोलियो मिल रहा है, आपका रिस्क लगभग जीरो बिल्कुल है इसके अंदर, एक आपको प्रॉपर बैकएंड ऑपरेशनल सपोर्ट मिलेगा हमारी तरफ से, ट्रेनिंग मिलेगी, गाइडेंस मिलेगी, एंड स्लोली एंड ग्रेजुअली जब आपका कोई रिस्क नहीं है किसी बिजनेस के अंदर, तो उस चीज को आप पैरेलली स्टार्ट करें तो अपने एग्जिस्टिंग वर्क के साथ या फुल टाइम स्टार्ट करें, दोनों ही ऑप्शन आपके लिए वायबल रहते हैं और आप इसमें डायरेक्टली इन्वॉल्व हो सकते हैं अपनी फैमिली में किसी मेंबर्स को। मेनी ऑफ आवर फ्रेंचाइज पार्टनर्स आर फीमेल एट द करंट स्टेज इफ आई टेल यू, तो बहुत सारे, बिकॉज इसमें सबसे बड़ा अपॉर्चुनिटी क्या है कि ये आप करंट अपने वर्क में, अगर कोई वर्किंग वुमेन थी ड्यू टू फैमिली कमिटमेंट्स आज वो जॉब में नहीं है, बट वो कुछ एक्स्ट्रा अर्निंग की अपॉर्चुनिटी अपने लिए ओपन अप करना चाहती है व्हाइल मैनेजिंग द फैमिली वर्क ऑल्सो, उनके लिए ये एक बहुत आइडियल अपॉर्चुनिटी है जिसको वो लेके आगे बढ़ सकते हैं। तो आई थिंक